मूवीज में साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले मूवीज में जब हीरो विलन की हड्डियां तोड़ता है तो ये जो हमें आवाज आती है, ये आवाज दरअसल बहुत सारी वेजिटेबल्स को तोड़ मोड़ कर बनाते हैं। नेक्स्ट मूवीज में जो ये घोड़े के दौड़ने की आवाज होती है, ये आवाज असल में नारियल को जमीन पर मारकर निकाली जाती है। नेक्स्ट मूवीज में जो ज़ॉम्बीज की काटने की आवाज होती है, इस आवाज को बनाने के लिए एक टमाटर को ऐसे खाना पड़ता है और बाद में एडिट करके इसे बिल्कुल रियल बना देते हैं।